ये बता दो बाकी कोई वीडियो और पेपर सुन ले रहा हूँ बस बाकी है एक का वो भी कौन बोला था कैसे अरे ये सारा चेक करो अगर कुछ भी नहीं आता सॉल्व को बैठ गया बेटा लिखी इस पेपर सॉल्व करें नया तो वो तो अभी आप अरे और क्या